السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للمشركين والصلاة والسلام على خاتم النبيين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أصحاب الله عن عمر رجسا وطهرهم تطهيرا ولا سيما ولا ابن امه وخليفته في امته امير المؤمنين وياسوب الدين وقائد الغر المعجلين وقاتل المشركين ومقاتل الناكسين والمارقين والقاصدين مصداق كل شيء أحسناه في إمام مبين وياسوب الدين والإيمان كلمة الرحمن باب الأمر الأمان والشاهد بالإيمان كسر الأصنام والأوثان الذي زوج على الأرش بخير النسوان مصداق مرج البحرين يلتقيان صلى الله عليه وسلم وإمام المظفر وشجاع الغزنفر قاسم طوبى وسقر أبي شبيب وشبر خالي باب الخيبر ساقي الحوز الكوثر الذي سمعته أمه حيدر والإمام من الله ووصيه وأقيه ووزيره الذي كان لضعفاء المؤمنين مجيرا ولقياء الكافرين مبيرا وبجيش الله مبارزا لعميرا حتى نزل في وفي أهل بيته الذين طهرهم الله تطهيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا صلى الله عليه وسلم والإمام المختار وقاتل المنافقين والكفار قسيم الجنة والنار وصاحب ذي الفخار مصداق قول النبي المقدار لو أعطينا الراية غدا رجلا كرارا غير فرار ومزر العجائب ومزر الغرائب ومفرق الكطالب ونقطة دائرة المطالب الذي حبه فرز على الحاضر والغائب أسد الله الغالب الغالب على كل غالب مولانا مقتدانا وحادينا الإمام النجم الثاقب علي بن أبي طالب ولعنة الله لأعدائهم أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فقد
قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياتهم زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون صلى الله عليه وسلم بزم ہستی میں شمع حق روشن کرنے والا اپنے کلام برابر نظام کی سورہ انفال میں دوسری آیت میں ارشاد فرماتا ہے یقیناً مومن تو وہی ہے کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل دہل جاتے ہیں اور جب ان کے سامنے قرآن کی آیتوں کی تلاوت ہوتی ہے تو اس سے ان کا ایمان میں اور اضافہ ہو جاتا ہے یہ ایسے مومن ہیں جو مکمل اللہ پر توکل کرتے ہیں صلوات علی محمد وآلہ وسلم اعزان گرامی آج ہم یہاں پر اس عظیم عرشو خانے میں جمع ہوئے ہیں ایک عظیم شخصیت جو آج ہمارے درمیان نہیں ہے مجلس اعضائے سید الشہداء برائی سال ثواب مرحوم کے برسی کے سلسلے میں اللہ ان کے درجات کو عالی فرمائے ان کی قبر کو نور سے منفر فرما دے جوار رحمت میں قریب سے قریب تر جگہ عنایت فرمائے ایزان گرامی یہ پہلی بار ہے کہ میں جب آپ کے شہر میں آیا ہوں بنارس میں آیا ہوں شہر نیا ہے چہرے نئے نظر آ رہے ہیں نیا شخانہ ہے نیا محلہ ہے ہوا بدلی ہوئی ہے زمین بدلی ہوئی ہے انسانوں کے چہرے بدلے ہیں لیکن اتنا اطمینان مجھے اس لیے ہے کہ منبر پر آیا ہوں نہ علی بدلا نہ فاطمہ زہرہ بدلی وہی بی بی ہے وہی علی ہے والد محترم کہا کرتے تھے میں نے پوچھا کیا سلطان الرومان سے کہ جب کوئی نیا شہر ہو نئے چہرے نظر آئے نئی سطحیں ہوں علم کی ہمیں پتا نہیں ہے کہ کہاں سے شروع کرے کیا پڑھے تو اس وقت یہ کیا ہم پڑھے کہ پتا چل جائے کہ وہ محفل کیسی کس طرح سے ہم کو آگے بڑھنا ہے مسکرا کے والد نے کہا پریشان کیوں ہوتے ہو بس ذکر علی کو چھیڑ دو سب کا پتا چل جائے گا ذکر علی کو چھیڑ دو یہ وہ علی کا ذکر ہے جو تلوار کو اٹھا کر 70 نسلوں کو دیکھ لیتے تھے کہ ایک اگر اپنا آنے والا ہے تو اسے چھوڑ دیتے تھے تو آپ اندازہ کریں عزیزان گرامی کہ حقیقت میں محبت اہل بیت کی کتنی بلند منزلت ہے ایک مومن کا کتنا بلند مقام ہے وہ تیزی سے میں آپ کے اعلان عالیہ کو مربوط کر کر اسال کرنا چاہتا ہوں اس عظیم ہستی کو اس مجلس کا ثواب اور انشاءاللہ ان کی روح بھی آئی ہوگی عجب نہیں کہ آپ اندازہ کریں حضور کہ دیکھیں کہ جو 30 سال سے زیادہ 3 دہوں سے زیادہ حسین پر اپنی جان کو نثار کرنے والا دستے کو آگے بڑھانے والا ماتم کرنے والا اس کا درجہ بہت عظیم ہوتا ہے کیونکہ بس میں تمیز سے آگے بڑھنا چاہتا ہوں کیونکہ علماء ہیں جانتے ہیں کہ عبادتوں کے بھی حدود ہوتے ہیں
इबादत की सरहदें होती हैं, उस सरहद से पार नहीं किया जा सकता। आप पूछेंगे कौन सी हद, कहा नमाज की हद, रोजे की हद, हज की हद, ज़कात की हद का क्या हद है? जब तक जिंदा रहेगा यहां तक वो अमल बजा लाता रहेगा। इधर दम तोड़ दिया, अब खुद नमाज नहीं पढ़ सकता, खुद रोजा रख नहीं सकता, खुद आकर हज नहीं कर सकता। ये और बात है कि जवान बेटा हो, बड़ा बेटा हो, वो साले औलाद हो, अपने माँ बाप के लिए साले सवाब करे, लेकिन खुद इंसान नहीं कर सकता तो कौन सा ऐसा अमल है जो इंसान गुजर जाए ये जिंदगी और मौत की सरदों को चीरती हुई, वो हमेशा सवाब उसको पहुंचाती रहे। तो ईदाने गिरामी कभी शेर में उसको बयान किया जाता है, कभी नसर में। वो एक कहता है शायर, इश्क मौला में गौर रोल दिए जाते हैं, वहां भी तोहफे अनमोल दिए जाते हैं, वहां भी तोहफे अनमोल दिए जाते हैं। हुजूर हाथ खबर में मातम के लिए आजाद रहे, इसलिए बंदे कफन खोल दिए। सलावत अला मोहम्मद वा मातमदारों को सलाम, मुन्ना भाई को सलाम, वो उनकी रूह सुन रही है। सवाब जारिया है, जो आशुखाना छोड़ता है या कोई दस्ता छोड़ता है, साले औलाद को छोड़े, जब भी सीने पर या हुसैन कहकर वो हाथ उठाता है, सवाब उधर भी जाता है, तमाम यहाँ पर नौजवानों को भी मिलता है। ऐजाने गिरामी, हम उस अली के मानने वाले हैं, उस अली के मानने वाले हैं। दुनिया वालों का रिश्ता जब मौत आती है ना तो रिश्ते टूट जाते हैं, ये अली का ऐसा रिश्ता है। इधर मौत आई और रिश्ता जुड़ जाता। ऐसा मजबूत रिश्ता हो जाता है। बास को दो अली का जिक्र सुनकर दम निकल जाता है। मैं बनारस में पढ़ रहा हूँ, उससे बढ़कर मैं खुलकर कह नहीं सकता। बास ऐसे अली का जिक्र सुने दम निकल जाता है, लेकिन बास ऐसे भी हैं जो इंतजार करते हैं, अरे दम निकले मेरे मौला की जियारत हो जाए। सलावत अला मोहम्मद वाले। जाने गिरामी, घर जाना तो छुकराने की नमाज पढ़ना। आज तरक्की याफ्ता जमाने में गूगल फेसबुक का जमाना, इंस्टाग्राम का जमाना, इसमें इतनी तरक्की याफ्ता दौर में आज जो परेशान है नौजवान, जो बच्चे, रिसर्च के बाद पता चला कि 9-9 घंटे नौजवान व्हाट्सएप पर जिंदगी गुजारता है एक दिन में, 9 घंटे 10 घंटे। अब अंदाजा करें इतना वक्त वो ज़ाय कर रहा है, तो इसके लिए क्या एहतमाम है? शुक्र करे, सलाम अर्ज करे शहजादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा सलाम के बीबी ने मजलिसों को ऐसे रखा, ऐसे डिफेंस लाइन बनाई कि दुनिया कितनी ही तरक्की करती चला जाए, लेकिन अगर नौजवान परेशान हो तो माँ बाप परेशान न हो। बच्चे को फर्श अज़ा पर लाकर बिठा दे, ना गूगल, ना फेसबुक, ना व्हाट्सएप, हुसैन है जो उसे उस मंजिल तक पहुंचा दे। मजलिस हुसैन पर लाना शर्त, फर्श अज़ा पे लाना उसे शर्त है। साफी में, तफ़सीर साफी में इसी आयत के ज़ैल में इमाम फरमाते हैं, छिड़े इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, फरमाते हैं कि तुम्हें पता है कि तुम्हें रोका जाएगा, कि फ़हुम इन्नहुम मसलून, रोको इनसे, हमें कुछ पूछना है। सुम्मा यस अलुन्ना यौमे दिलानी नईम कह के कहीं रोका, रोको हमें नेमत के बारे में सवाल पूछना है।
करो पहले कुछ सवाल पूछना है। फखरुद्दीन राजी ने लिखा कि क्या पूछा जाएगा, अन विलायत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। विलायत का मतलब विलायत के सिलसिले में पूछा जाएगा, कोई दो राय नहीं है सारी हमारी और गैर की, आप तफासिर उठा के देख ले। लेकिन साफी में ये इरशाद मिलता है, इमाम फरमाते हैं कि एक दो नहीं 50 मुकामात पर तुझे रोका जाएगा, 50 मुकामात पर रोका जाएगा और फिर तू आगे बढ़ेगा। बास के लिए लिखा कि कोई 1000 साल के लिए रोक दिया जाएगा, कोई 2000 साल के लिए, कोई 10000 साल के लिए। ये सफर है बरज़ख से लेकर हश्र तक, कभी रोका जाएगा तो अब फिर वो रोका जाएगा तो अब हम कैसे आगे बढ़ेंगे। तो नौजवान समझे, इसलिए आज की दुनिया की मिसाल देकर आगे बढ़ जाऊं। अज़ीज़ाने किरामी, आज अब हाईवे पे जा रहे हैं, जादे पे जा रहे हैं, एक शहर से दूसरे शहर, तो आप देखें टोल बूथ आते हैं, हर 10-15-20 किलोमीटर पर एक टोल बूथ आता है, वहां पर आपको रोक दिया जाता है, रुक जाओ का क्यों, यहाँ का टैक्स देना पड़ेगा। टैक्स देना पड़ेगा, क्यों टैक्स देना पड़ेगा, ये रोड को इस्तेमाल कर रहे हो तो इसलिए जाने से पहले अब कैसे टैक्स दे। दुनिया इतनी तरक्की कर गई, गाड़ी रुकी, सामने एक बिल्ला लगा है, उधर से एक स्क्रीन ने उसे स्क्रीन किया, 300 किलोमीटर ऊपर भेजा, वहां से आपके बैंक अकाउंट से पैसे कटे। ये सेकेंडों में हो रहा है, आपके गाड़ी पर जो निशान है, स्टिकर है, उसको लिया, उधर भेजा, वहां से बैंक अकाउंट में गया, पैसे कटे, सामने से वो मुसीबत, वो रुकावट वो हट गई। का चले जाओ, का क्यों जाए, का आपके बैंक में बैलेंस था, आपके बैंक में बैलेंस था, वो बैलेंस ने कहा कि हटा दो इस रुकावट को। अब छठे इमाम कहते 50 मुकामों पर रोका जाएगा, अब क्या देखा जाएगा, सब इंसान आ रहे हैं वहां पर, लम्हात में सेकंड में देखा जाएगा उसकी पेशानी कैसी है, चमकता हुआ अगर चेहरा आएगा। जो अली ने फरमाया अना खायदुल हुर्रिल मुअज्जलीन, मैं उनका इमाम हूं जिनकी पेशानी से चमकता हुआ नूर आएगा, वो हटेगा, जा अली का चाहने वाला आया है, सलावत अला मोहम्मद वाला। कौन सा बैंक बैलेंस, बैंक बैलेंस ये जब तक जिंदा है बैंक बैलेंस क्रिएट करना है, वो मोहब्बत अली का बैंक बैलेंस है, विलायत अली का बैंक बैलेंस है, हुसैन के गम का, आंसुओं का बैंक बैलेंस है, वाजिब नमाजों का बैंक बैलेंस है, हज और रोजे का बैंक बैलेंस है। तूने शरई जिंदगी जी या नहीं जी, अब बैंक बैलेंस जितना रहेगा उतना आगे बढ़ता चला जाएगा। पूछा या रसूल खुदा, ये जो रुकावटें आएंगी कैसे बढ़ेगी, कोई 1000 साल, कोई 2000 साल, का पलक झपकते हुए शर्त है विलायत का नूर चेहरे पर होगा, लम्हात पे तू वहां से गुजर जाने वाला। अधीनाने की रामी, ये दुनिया में अब कौन कितना रहे मुझे नहीं पता, कितने बरस, अब कल ही मैं आया तो 3 मजलिस से पढ़कर आया हूं, एक 10 साल का बच्चा, एक 40 साल, एक 35 साल, हार्ट अटैक हुआ चला गया, तो ये पता ही नहीं हमें कि कब कौन जाएगा। तो जैसे मौला ने फरमाया, जब भी तुम नमाज पढ़ो ये सोच करके मेरी आखिरी नमाज, जब भी कोई नेक अमल करो ये सोच करके ये आखिरी नेक अमल है। जब सोने को जा रहे हो, एक बच्चा जिसका चेहरा पड़ा 10 दिन पहले रहे और रियाज में सोया, सुबह उठ नहीं पाया, तो बेटियां हैं, 42 बरस का सिन था, सोया
जोजा से गुफ्तगु की, सुबह उठ नहीं पाया। का ऐसे सो रात में इत्मीनान से कि सुबह हो ना हो मैं तैयार हूं, मेरा मौला मैंने मुनज्जम हयात कर ली, जिंदगी कर ली, जब बुलाए मैं राजी हूं तेरे लिए। ऐसे जिंदगी को गुजारना है, जितनी मजलिसें हैं उसे समेट ले, जितने नेक अमाल है उसे अंजाम दे, कोई नमाज छूटने ना पाए, कोई रोजा छूटने ना पाए। उधर चले जाएं हज को सबसे पहले, क्योंकि नहीं मालूम कब दम टूट जाएगा। ईमाने गिरामी शरीयत की अहमियत है, आप देखें शरीयत के बगैर हम जिंदा रह नहीं सकते। इस्लाम की अहमियत है, दीन की अहमियत है, और आप देखें जो इस्लाम और दीन पर रह कर दुनिया से जाता है तो वो शहीद बन जाता है। कई शहीद सुलेमानी नजर आता है, कई शहीद नसुल्लाह बनकर नजर आता है। ऐसी जिंदगी जी के एक निजाम दिया, एक फिक्र दी कि मैं तो जा रहा हूं। अब नौजवानों तुम्हारे दरमियान ये आग है, ये निजाम को छोड़े जा रहा हूं, यहां से तुमको आगे लेके बढ़ना है। ये कब मुमकिन होगा? जब हमारा वैल्यू सिस्टम, हमारा इल्म उस मुकाम पर होगा, हम इल्म के मैदान में आगे बढ़े, एक्सीलेंस के मैदान में आगे बढ़े। आप जितना आगे बढ़ते जाएंगे तो फिर इधर सारी दुनिया में हम आगे तरक्की करते जाएंगे। जो गैर है जो आज हमला कर रहे हैं उनकी तादाद कितनी है? 90 लाख सारी दुनिया में है, हम सिर्फ हिंदुस्तान में 6 करोड़ से ज्यादा है। तो आप देखें 6 करोड़ से ज्यादा हम है, लेकिन में हमको बुलंदियों को छूना है। कितने जज हमारे नौजवान हैं, कितने अच्छे वकील हमारे हैं, कितने आईएएस ऑफिसर्स हमारे हैं, कितने आईपीएस हमारे हैं, कौन एक्सीलेंस से आगे बढ़ चुका, कितनी बड़ी कंपनियों के मालिक हमारे हैं। तब दूसरा मेहनत करके आगे बढ़ सकता है तो वो कौम कैसे नहीं बढ़े जो 14 मासूमीन के दरमियान जिंदगी गुजार रही है। जहाँ पर दुआएं हैं, जहाँ पर कुरान है, जहाँ पर नज़ुल बलागा है, तो हमको अपना तर्ज़ अमल बदलना है, सोचने का अंदाज बदलना है, फिक्र को तब्दील करनी है, चेंज को लाना है। और वो चेंज अच्छाई के लिए, वो चेंज किसके लिए कि मैं कुछ कर जाऊँ। कामयाब वो इंसान है जो अदल को कायम करे, अल्लाह की इबादत करे, उसका शुक्र करे और कुछ आने वाले नौजवान कौम के लिए कुछ कर जाए। वो इंसान वो कामयाब नहीं है जो अपने लिए जीता है, अपने घर के लिए जीता है। अली वाले वो होते हैं जो जीते हैं दूसरों के लिए, अल्लाह उन्हें रिस्क फराहम करता चला जाता। ऐदाने गिरामी सलाम हो उन आज के उलगू मिसालों पर कि जो आज देश बदलती हुई दुनिया में शहादत पेश की है। मन माताला हुब्बे आले मोहम्मदिन फकत माता शहीदा, कि जो आले मोहम्मद की मोहब्बत में दम तोड़ दे वो शहीद हो के दुनिया से जाता है, ये शहीद बन के दुनिया से जाता है। ये जिहाद के आलम में हम जिंदगी गुजार रहे हैं, खलम का जिहाद करना है, नफ्स का जिहाद करना है, अपनी आकल का जिहाद करना है और बेरा रवि से हमारा जिहाद करना है, हराम से इज्तिराब करना है। और फिर हमको वो जिंदगी गुजारनी है जो मौलाए कायनात ने और शहजादी फातिमा ने ये दर्ज दिया कि पहले रोटियां डाली हैं लेकिन पहुंचाई है पड़ोसी के लिए, पहले हसन हुसैन नहीं पड़ोसी खा ले फिर मेरा बच्चा खाए। ये हमारे लिए पयाम है, एक सलवात अल मोहम्मद वाला। ऐदाने गिरामी अहले बैत जुदा है, अहले बैत अलग है, अहले बैत को नाउज़ु बिल्लाह अपने आप से ना मिला ले। बाज़ भाई कहते वो छोटा है वो बड़ा है, अपने आप से मिलाते खुदा की कसम मौला ने साफ साफ फरमा दिया है कि देखो सलमान तुम और हो हम और है। सलमान 10वें दर्जे के
मोमिन कह रहा है खुदा तुम और हो हम और है, हमारा नूर अलग है, हमारा इख्तियार अलग है, हमारा उठना अलग है, हमारा इल्म अलग है। मुकम्मल ऐसा इल्म लेकर आए हैं हमारे लिए एक मिसाल है। जब इमाम को इल्म की जरूरत, इमाम को नहीं थी अवाम को जरूरत थी, तो एक चाहने वाले ने वक्त उस वक्त जब मौला की शहादत हो गई, इमाम हसन का दौर है, आया आके पूछने लगा कि मौला ये बताइए आपके वालिद मोहतरम के लिए कहा गया। वो हमेशा कहते थे सरूनी सरूनी खबलम तफ्तूनी, पूछ ले से पहले कि तुम मुझे गुम कर डालो, क्योंकि मेरे पहलू में उलूम तो सकार समंदर है जिनका किनारा नहीं मिलता। तो हाँ बिल्कुल कहा मेरे बाबा ने, तो इतना बताइए क्या सिर्फ आपके बाबा में वो ताकत थी, आप में नहीं है? इमाम ने मुस्कुरा के कहा चेहरे हमारे बदलते हैं, इख्तियार एक होता है। चेहरे बदलते हैं, इख्तियार एक होता है। सामने खजूर का दरख्त था, कहा कि मौला इतना बताइए कि इसमें कितने रुतब कितने खजूर है। इमाम ने देखा भी नहीं, नजर नहीं दौड़ाई, कहा 3313 3313 बाज ने लिखा 3312 जो भी हो तेदाद में जाना नहीं है। अब उसने हैरत से पूछा मौला ना आपने देखा कि हो सके कि आपने गिना हो, लम्हात में आपने कैसे कह दिया इस दरख्त पर खजूरों के कि इसमें खजूर 3313। सलाम हो इमामत पर, मारफत हासिल करे तभी वो समझ में आएगा। कहा के उस पर 3313 नहीं थे, मैंने कह दिया हो जा हो गए। सलावत अला मोहम्मद वा तसव्वुर न करे कुनफे खून की मंजिल में है। वो कहते हैं हो जाता है। अब ये कोई ना सोचे कि मैं कैसे ये दुआ मांगू, अता होगी नहीं होगी, फर्श अज़ा की ये तासीर है। यहाँ पर बैठकर जो मांगो मिलने वाला है, इसलिए आप तन्हा नहीं है, सवारियां आती है, बीबियां आती है, कोई शाम से, कोई नजद से, कोई करबला से, कोई बखी से। अब इस महफिल में जो मांगना है मांग ले। अजीजाने गिरामी ये पहले क्या था फर्ज मुझे नहीं मालूम, इस पर जब हुसैन का नाम लिया गया ये फर्ज अर्श में तब्दील हो गया। अब जो मांगोगे अता होने वाला है, जो मांगोगे मिलने वाला है। ये अजीम फर्श अजा है जहाँ पर हुसैन का नाम आ जाए, वो बरकतों का नुजूल, वो रहमतों का नुजूल। उधर नौजवान परेशान न हो रिस्क के लिए, रिस्क यही अहले बैत बांटेंगे। नौजवान परेशान न हो कि वो आकर हमला कर रहा है, ये मुसीबत नहीं। हम तो उस अली के मानने वाले हैं जो ये कह चुके लौ कुश फलगता मसदा यकीना, मेरे आंखों के सामने से हिजाबात हटा दिए जाए तब भी मेरे यकीन में इजाफा नहीं होता। मैं वो अली हूँ, मैं मौत पर जा गिरूँ या मौत मुझ पर आए कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मौत से न डरे, मौत आनी है आए, इस्तकबाल करे। अली वाला वो होता है वो मौत का इस्तकबाल करता है, मौत भी हैरान हो जाएगी, अरे ये कौन है जो मेरा इस्तकबाल कर रही है। सलावत अला मोहम्मद वाले। अज़ीज़ाने गिरामी आलम यह है कि जो मांगना है इनसे मांगे, अहले बैत से मांगे, ये जिंदगी बहुत जल्द खत्म होने वाली है। जब उसका जिक्र किया जाता यकीनन वो उनके ईमान को मजबूत करते हैं। बार बार जो कुरान की आयतें पढ़ी जाती है
मजबूत हो जाता है ईमान और इतना तवक्कुल करता है वो अल्लाह पर, उसे यकीन है जैसे सूरज निकलता है मेरा अल्लाह मेरा इमाम मुझे देख रहा है। हम उसी तरह से दुआ करें, उसी तरह से मांगे, परेशान ना हो नौजवान, इमाम से गुफ्तगू करे, कलाम करे, जहां पर भी हो मुसीबत में इमाम से बात करे, मौला ये मेरी मुसीबत है, मौला मौला मदद फरमाते हैं। यकीन की मंजिलों से हमको आगे बढ़ना है, यही मजलिस हुसैन यकीन में इजाफा करती है, यही मजलिस हुसैन मारिफत में इजाफा हो जाता है, यही मजलिस हुसैन में तब्दील हो जाते हैं, जबलत बदलती है, यही मजलिस हुसैन में जहाँ अली का जिक्र होता है, ये वो अली इब्न अबी तालिब है जिसने वहशी को हाथ में इंसान बना दिया, इंसान को मुसलमान बना दिया, मुसलमान को सलमान बना दिया, सलमान को सुलेमान सिफत बना दिया। ये मारिफत हासिल करे, इमाम से खुर्ब होने की कोशिश करे और वो जिंदगी जिंदगी होगी, जीने का लुत्फ आएगा। अरे वो देख रहे हैं कमजोर को देखेंगे तो मुख्तार बना देंगे, वो बेजर को देखा अबू जर बना दिया। अरे इनके इनके पास दामन में आपको पैवंद मिलेंगे लेकिन एक भी धब्बा कहीं नजर नहीं आने वाला। ये जुमला बहुत आप गहरा है जो मैंने कहा है, पैवंद तो नजर आएंगे, धब्बा नजर नहीं आने वाला है। हमारा सलाम हो इनको, हमारा सलाम ऐ शहजादी ज़ैनब आपको सलाम कि आपने हमें लाकर उस फर्श पर बिठा दिया, हम बेहैसियतों को आपने नबी की बज़्म में लाके बिठा दिया। हमारी क्या बिसात क्या हकीकत, ए बीबी आपने हमें उस बज़्म में बिठा दिया जहाँ पर नबियों की सवारियाँ इमामों की सवारियाँ है। ए फातिमा जहरा हमारी जान आप पे कुर्बान बीबी कि आपने हमारे आंसुओं को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया जो अपने रूमाल में उसे जगह इनायत फरमाई। बहुत बुलंद मंजिलत है बीबी, फरमाती है शेख सुदूक रहमान ने लिखा कि बीबी कहती है उस वक्त तक मैं जन्नत में नहीं जाऊंगी जब तक मेरे हुसैन के अजादारों को साथ ना दो। जाने के रामी चंद मिसालें पेश कर कर इख्तिताम पजीर हो जाऊंगा कि नौजवान अपने अकीदे को मजबूती से थामे रखे, दुनिया बदलती रहे बदले, हमको बदलना नहीं है। टेक्नोलॉजी के नाम पर तब्दील ना हो, आप भी टेक्नोलॉजी हासिल करें लेकिन अपने बेस को मजबूत रखे, अपने अकीदे को मजबूत रखे, अपने वैल्यू सिस्टम को मजबूत रखे। कोई दौलत कोई तरक्की कोई नौकरी कोई दोस्त कोई मकान चाहो हशम कोई बेटा खबर में काम नहीं आने वाला। एक करोड़ नहीं हजार करोड़ हो तो उससे क्या होगा, क्या एक रुपया भी अंदर जाएगा, नहीं जाएगा। अगर कमाते कमाते फिक्र अगर बिगड़ गई, अकीदे में झोल आ गया, सब बेकार है, वहां कहां जाओगे, एक कदम नहीं उठेगा। इमाम सादिक कहते पूछा जाएगा बता जवानी दी थी कैसे गुजारी, दौलत दी थी खुम्स निकाला कि नहीं निकाला, वक्त था तूने इबादत की कि नहीं, पूछा जाएगा बहुत बारीक बीनी से, छोड़ा नहीं जाएगा। ऐदाने की रामी से याद रखे, छोड़ा नहीं जाएगा, पूछा जाएगा बता तूने कैसे गुजारा है। तो ऐदाने की रामी याद रखे, कभी भी आखिरत को हाथ से जाने ना देना। मिसाल सफीन के मैदान से पेश कर रहा हूं, बड़ी तवज्जो के तालिब हो, सफीन के मैदान में कई महीनों में मुश्तमिल है, उलमा बैठे उनके सामने कह रहा हूं, इधर
अली का लश्कर इधर उधर से आया हुआ, मुखालिफ का लश्कर इधर, कोई अली से यहाँ से जाता, कोई उधर से आता। एक मर्तबा एक जवान निकला चेहरे पर नकाब डालकर, उधर से एक निकला वो भी चेहरे पर नकाब डालकर, दोनों में जंग हुई। अली के पास से जो आया वो जमी पर गिरा, जब वो जेर हो रहा था, अली के चाहने वालों ने कहा कि मौला हम मदद करे, कर नहीं, कामयाब यही होने वाला है। दोनों के चेहरों पर नकाब, कभी ये हमला करते कभी वो हमला करता। बहुत देर हुई, वो जो अली की जानिब से आया जमीन पर है, उधर से आने वाला सीने पर सवार है। ऐसे में आंधी चली, हवा आई, दोनों के नकाब उलट गए। अब जो नकाब उलट गए, जो ऊपर था उसने तलवार को फेंका, कहा कि मेरे लाल तू मेरा बेटा है, अगर पता होता, बेटा है अगर पता होता तो मैं जंग के लिए नहीं आता। उस बेटे को सलाम जो अली के लश्कर से आगे बढ़ा, उसने कहा बाबा अगर मुझे पता होता इससे पहले, चाहे अगर नखा बढ़ जाता तब भी मैं आप पर हमला करता। बाप ने कहा मैं तेरा बाप हूँ, मैं तेरा बाप। उसका जवाब सुने आज के नौजवान, अपने अकीदे को थामे रखे, वो कहने लगा जवान बाबा जो अली का नहीं हुआ वो किसी का नहीं हो सकता। गले को काट दिया, मौला की कदमों में ला के अपने बाप के सर को डाला। अली ने पेशानी को चूमा, सीने से लगा के कहा मुझे पता था कि ये तेरे दिल में हकीकी मोहब्बत है मुझसे। कह दिया। साहब ने पूछा मौला हम आपसे मोहब्बत का दावा करते हैं, का दावा है तो याद रखो मीसम, मीसम याद रखो, फिर मौत तुम्हारा मुकद्दर है। अजीब जुमला का मीसम ने कहा कि आपकी मोहब्बत में जान देना। मौला मौला आपकी मोहब्बत बहुत बड़ी चीज है, मेरी जान बहुत छोटी। अगर मेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाए, मेरी खाल काट कर उसमें तेल को डाल कर जलाया जाए, फिर मुझे हयात दे, तब भी मैं कहूँगा अली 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 अली। जाने के रामी नौजवान याद, मौला सलामत रखे या अली कहने वालों को। कदीर का एक बयान देना चाहता हूँ कि कभी भी अली को न डर कर पढ़ना, न डर कर अली को सुनना। न अली को डर कर पढ़ना, न अली को डर कर सुनना। वो डरते हैं जहां पर नस्लों में कहीं झोल आता है। हम उसे मानते हैं जो तलवार को उठाकर 70 नस्लों को देख लेता है, उस अली को मानते हैं हम। तो कभी परेशान न होना, वो अली है मैदानों में कभी माँ का नाम लिया नहीं जाता। अरब का दस्तूर यही था, जब भी आकर रजस पढ़ते अपने बाप का नाम लेते, लेकिन तनहा मेरा मौला अली है जो मैदानों में अपनी माँ का नाम लेके बताया। सारे सिलसिले बिगड़े हुए हैं, एक हैदर का सिलसिला सलावत अला मोहम्मद। सलाम
रखे आपके शादाब चमकते हुए चेहरों पर, मौलायत और विलायत को कायम दायम रखे। ईदाने गिरामी विलायत और मोहब्बत अली से बढ़कर कोई शय नहीं है, हम इसको तोल ही नहीं सकते, इसका हिसाब लगाया नहीं जा सकता। शुक्र के जितने सजदे करते जाए वो कम है, वो कम है। रिस के पीछे न दौड़े, अल्लाह ने कुरान में जिम्मेदारी अपनी ले ली है। अल्लाह कह रहा है मैं रिस्क को बढ़ाता जाऊंगा। नौजवान परेशान ना हो, सिर्फ ये ना सोचे कि ये दौलत रिस्क है, मकान आ गया रिस्क है, अच्छी गाड़ी आ गई रिस्क है। आए हैं और रसूल खुदा के पास एक अरबी बद्दू आया, जिस्म उसका लागर, काम कर कर आया तो मट्टी भरी हुई, कहने लगा फजर की नमाज में आके, या रसूल अल्लाह मैं बहुत गरीब हूँ, मुझे कुछ अता कर दीजिए। नबी एक हमारे लिए प्याम मुसलसल दे रहे हैं, कुछ अता कर दीजिए। नबी ने कहा कि तू सदका दे, चले गए। फिर जोहर की नमाज को आया, फिर हाथ जोड़कर कहने लगा नबी अल्लाह कुछ तो मुझे दे, का सदका कर। फिर आ गया असर में, अब रसूल कहने से पहले ये कहने लगा या रसूल अल्लाह मेरे पास खाने को खाना नहीं, एक दिरहम नहीं, तो मैं कहाँ से मैं सदका दूंगा। अब यहाँ से सुने इस बात की से, अच्छा कुछ नहीं है, का नहीं है या रसूल अल्लाह, का जा बाहर निकल जा मस्जिद से, जो भी तुझे अली का दोस्त नजर आए, जो भी तुझे अली का दोस्त नजर आए उसे देखकर मुस्कुराना, तेरा सदका अदा हो जाएगा। का दोस्त मिले उसे देखकर मुस्कुराना, तेरा सदका अता हो जाएगा, वो अता कर देगा। अब ये बद्दू था बाहर निकला, एक से पूछा बताओ तुम अली के दोस्त हैं, उसने नफी में जवाब दिया, दूसरे तीसरे पांचवे छठे आठवें दसवें से मिला, अबू जर गफारी नजर आए, करीब जाके कहा तुम अली के दोस्त हो, कहा हाँ मैं अली का दोस्त हूँ, मुस्कुराने लगा। बस मुस्कुराता देखकर अबू जर गफारी ने सीने से लगा लिया, कहा कि क्यों तुम मुझे देखकर मुस्कुराए, कहा नबी ने कहा जो अली के दोस्त को देखकर मुस्कुराएगा उसका सदका अता हो जाएगा, रिस्क के दरवाजे खुल जाएंगे। कहा फिर से कहना, दूसरी बार का फिर से कहना, नौ मर्तबा सुना, कहा क्यों इत्मीनान हो रहा है, मेरे नबी ने कहा जो अली का दोस्त तूने जाना, मैं अली का दोस्त। नौ दिरहम दे दिए इसे, इसने कभी बद्दू ने अली को नहीं देखा था, नौ दिरहम दे दिए। अब अबू जर गफारी चले गए, इसके दिल में इश्तियाक था कि जो अली को देखकर या अली के नाम को, दोस्त को देखकर मुस्कुराए तो वो उससे सदका अदा हो गया, सब कुछ मिल जाएगा। एक सलवात है जी मोहम्मद, ना हो गए, अब इश्तियाक हुआ उस अली से मुलाकात करूंगा। घर गया काली नहीं है, इस गली में गया अली नहीं है, उस गली में गया अली नहीं है, रात भर हर गली गली ढूंढता रहा, कहीं अली मिल जाए तो मुलाकात कर लो, कहीं अली के चेहरे को देख लो, अली के चेहरे की ज़ियारत कर लो, रात भर घूमता रहा, अली नहीं मिले। यहाँ तक कि फजर की नमाज का वक्त आ गया, एक मरतबा नबी, अब जब वो दूर से आ रहा है, नबी ने सबसे कहा अब मस्जिद में वो आ रहा है जो इस वक्त आलमीन में सबसे ज्यादा अमीर है।
लोग देखने लगे साहब के कौन है जो नबी अपनी जबान से कह रहे हैं वहां यंकी को नहीं लहावा इन हुआ इल्ला फहिन युहा कह रहा है। सबने देखा वही बद्दू जो कल आया था, उसके कपड़े फटे हुए, मिट्टी लगी हुई, गरीब सा आदमी चेहरा झुकाते हुए आया, कहा कि देखो ये सबसे ज्यादा गनी है। का क्या बात है? कहा कि ये मैंने जो कहा इसने पूरा कर दिया। उधर अल्लाह ने इसके जरिए अबू जर के जरिए उसे 9 दिरहम दे दिए। अब इसके बाद ये रात भर गली गली कूचा कूचा अली को तलाश करता रहा। इसका फिरना अल्लाह को इतना पसंद आया, इतना पसंद आया, अल्लाह ने सारे खजानों को खोल दिया। कहा कि आज अगर ये अली का वास्ता देकर हाथ उठाएगा, सारे के सारे दरवाजों को खोलकर अमीर तरीन इंसान इसे बना दो। सलावत अल मोहम्मद। भाई जाने की रामी, तो ये अली के दोस्त को देखकर मुस्कुराए। और जो भी आज मौला का चाहने वाला ढूंढ ढूंढ कर अली की फजीलत को मजलिस में सुनने आता है, अल्लाह उस पर भी रहमतों के दरवाजों को खोल देता है। अली की मंजिलत, अली की रिफत इतनी बुलंद है, इतना आला है मेरा मौला, हमारी लगत दम तोड़ देती है, फिक्रें खत्म हो जाती है। अली की मारिफत मुकम्मल नहीं हो सकती। बाद जवान कहते गूगल ने सब बता दिया। मैंने कहा मेरे लाल, गूगल वही बताता है जो वो बताना चाहता है। सब कुछ नहीं बताता गूगल, किताबें सब कुछ नहीं बताती। उधर शहजादी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा सलाम सलवात, कागद हुआ तो उधर बताया कि जिब्रील ने ऊंटों पर एक एक ऊंट पर 1,000 किताबें लदी थी। का ये क्या है? खदार उठोगी। कहा कि ये फातिमा का तोहफा है। का इसमें क्या है? हर एक किताब में अली के 1,000 फजाइल अल्लाह ने लिखे, 1,000 फजीलतें एक किताब ने, ऐसे कई हजार किताबें ऊंट की पुश पर लदे हुए, ये है फातिमा का तोहफा अल्लाह की जानिब से। इसीलिए नहीं कहा गया कि सारे दरख कलम बन जाए, सारे समंदर सियाही बन जाए, इंसान लिखने वाले बन जाए, जिन्नात हिसाब करने वाले, तब भी हम गर्द फजाइल अली तक पहुंच नहीं सकते। जितना एहसास के साथ आप सुन रहे हैं, बातें तो सुनी है, अंदाज जुदा होता है। उलमा मौजूद है, जाकरीन मौजूद है, आपने भी हजारों खतीब को सुना है। अपने आप को जोड़े फिलाहियत से, अपने आप को जोड़े अली की मोहब्बत से। ये शय को अपने दिल में से जाने नहीं देना, क्योंकि याद रखना ऐ अली के चाहने वालों, अल्लाह ने हर सिफत को भेजा है, हर सिफत की सरदारी करना अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। हर सिफत के सरदार मेरा अली है। बहादुरी को देखोगे तो वाली में मिलेगी, इल्म को देखोगे अली में मिलेगा, हिकमत को देखोगे वो अली में। हर चीज को अल्लाह ने लाके जमा कर दिया। किस में? यहाँ पर अली में लाके जमा कर दिया। शायर कभी कहता है, अशार में अपनी जिंदगियों को पेश करता है, शायर मामूली नहीं होता। जब अल्लाह उसका इंतखाब कर लेता है, तभी उसमें वो असर पैदा होता है, वो लफ्जों में असर पैदा होता है। हर कोई शायर नहीं बन सकता। लफ्जों में असर कब पैदा हो? वो जो कहता है जबान से सुभान अल्लाह निकलता है। ये कब निकलता है? जब वो सोच के समंदर में, जिसका अकीदा सही हो, जितना अंदर चला जाएगा और वहां से अकीदे के मोतियों को लेकर 14 मासूमीन में सजा के पेश करेगा, तब हवा होती है, अकीदा बयान होता। जाने की रामी, शायर कहता इश्क मौला में गौर रोल दिए जाते हैं। अब सोचे कहां पर, किस मुकाम पर लेकर जा रहा है।
जरा आप अपने घर जाकर आज अभी जो मैयर साहब ने दूसरे शौरा ने पढ़ा है कैसे मारे को दुलारा शार है, यहां पर ये बैत कह रहे हैं वहां पर बैत बन रहा है। ये मामूली बात नहीं है अलीजाने की रामी। कोई अमल मुझे बताइए, कोई अमल ये दावा करता है कि मैं ये नमाज पढ़ूं वहां पर मेरा घर बनेगा, मैं रोजा रखूं मेरा घर बनेगा। नहीं, ये मिलता है कि जो बैत कहेगा वहां पर अल्लाह एक हसरता करने वाला है। तो अहले बैत की फजीलत को समझना। शम्स तबरेज़ कहता है दम हम दम अली अली, दम हम दम अली अली, मेरी सांस की हर आमदो शुद में मैं अली अली कहता हूं। कैसा बड़ा शायर गुजरा है, कैसा बड़ा शायर गुजरा है, उसमें आज तक असर है कि मेरे दिल की हर धड़कन में अली अली है। और नारे हुवा कुनम सुए नजफ रवा शनम बो सबाउन सनम कुनम दम हम दम अली अली, पीर तरी खतम अली हक बहकी खतम अली दम हम दम अली अली। वो कह रहा है कि मेरी सांस की हर आमद शुद में मैं अली अली कह रहा हूं। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने मेरे अली की मोहब्बत में कायनात को बनाया है। और मैं नारा लगाते हुए मैं जा रहा हूं सुए नजफ और ममदू की जरी को चूम कर कह रहा हूं मेरी सांस की आमद शुद में अली है अली है अली। तुम ये ना समझना कि मैंने शिर्क किया, तुम ये ना समझना मैंने गुनाह किया। मेरे तरीकत का पीर अली है, हक की कसम हक मेरा मौला अली है अली है अली है। सलावत अल मुहम्मद वाले। बड़ा सलामत रखे आप तमाम को, मरा आपके जस्मों को सलामत रखे, अकीदे को सलामत रखे, इस ज़मीन पर इस आशुखाने को सलामत रखे, मरहूम के दर्जात को आली फरमाए, सबको जाना है। ऐजाने के रामी वक्त तमाम हो जाता है वक्त बादलों की तरह, लेकिन अली के फजाइल ख़त्म नहीं होते। आखिरी बात कहकर इख्तिताम पज़ीर हो जाऊँ ताकि यहाँ से एक तारीखी पयाम भी मिल जाए कि अगर हमने तलवारों के साए में देखा तो अली नजर आए, तीरों की इज्जत पर देखा तो अली नजर आए, हमने रात के अंधेरे में हजार रकत नमाज पढ़ते हुए देखा तो अली नजर आए, अपने गुलाम को 5 दिरहम का कमीज देकर खुद 3 दिरहम का पहनते हुए हमने अली को देखा, रात के अंधेरों में नमाज पढ़ते हुए अली को देखा, रातों में गरीबों को जो रोटियां पहुंचाकर उसके चेहरे पर निगाह नहीं डालते ऐसे अली को हमने देखा, मैदानों में खैर इलाही का नमूना बने हुए शेर को हमने देखा, तबलीग के मैदान में आए तो वो उलूम के सरकार समंदर को छिड़कते हुए देखा। अली है कि जिन्होंने अपनी जबान के जरिए, तलवार के जरिए, अपने इल्म के जरिए, अखलाक के जरिए दीन और इस्लाम को ऐसे मजबूर कर दिया कि सब कुछ जू दरजू फौज के मानन सब मुसलमान हो रहे थे। हमारा सलाम हो उनके दिलों पर जिसके दिल में अली की मोहब्बत खाए। इधाने गिरामी, दम तो निकल जाएगा, वो दम दम है जो दम निकल रहा है और मेरा मौला सामने आ रहा है। वो जिंदगी है, हम मौत को ठोकर लगा कर सामने देखेंगे मेरा मौला आ गया है। ऐसे ही रसूल खुदा ने कहा याली यमन के पास चले जाओ, फुलां गांव में पूरे ईसाई हो चुके हैं, जाके तबलीग फरमाए। बड़ी तवज्जो आखिर बात, अली पहुंचे उस वक्त जहां पर एक जलसा हो रहा था और उसमें से एक बुजुर्ग ईसाई आलिम जो 120 बरस से ज्यादा उसका सिर था और एक तकरीर 365 दिनों में उस दिन करता था जब अली पहुंचे।
और उसे पूछा गया कि आप ज़्यादा तकरीर क्यों नहीं करते, तो कहा कि ज़बान की अहमियत ख़त्म हो जाती है जब ज़्यादा जिक्र करे। यही फ़र्क है, अली को मान लेता तो ये न कहता। ये उसकी ईसाइयत की फिक्र है। और हम तो ये कहते हैं कि ज़बान में असर बढ़ाना हो तो जिक्र अली ये निवादा करता चला जाए, असर पैदा होगा जो बार बार जिक्र करता रहेगा। तो बहरहाल एक ही दिन वो आकर तकरीर करता। अब वो तकरीर करने लगा, बड़ा मजमा पूरे ईसाई है। उसके पीछे देखा कि अली मुस्कुराते तन्हा खड़े, तन्हा अली, कोई साथ नहीं, तबलीग के लिए आए, तलवार नहीं, घोड़ा नहीं, कुछ नहीं, दूर खड़े होकर मुस्कुरा रहे। तकरीर शुरू की, जबान में लुकनत पैदा हो गई। 120 बरस वाला इतना तजुर्बेकार, दाएं देखता है, बाएं देखता है, फिर आगे बढ़ता है, फिर लुकनत। 3 बार उसके जबान पर लुकनत आई, उसने तकरीर को रोक दिया। अब गौर से देखने लगा, देखते देखते उसकी निगाह रुकी मौलाए कायनात का। वो चमकता हुआ चेहरा जो नौजवान है उसे बुलाना, उसके मुस्कुराहट से मेरी जबान में लुकनत पाई जा रही। सलाम हो जो कुछ था, इतने दूर से कम अज कम अली को पहचाना जो बाजू बैठ कर अली को नहीं पहचाने। अजीब बात है, देखने पर आए तो ऐसे को देखते हैं कि सामने नजर आए, आंखें बंद हैं, सुनने पर आए तो वो सुन लेते हैं। कहते हैं अबू तालिब को कान में रसूल आजम ने कहा कि चचा आप ईमान ला ले, वाह रे मुसलमान, सुनने को आया तो रसूल ने जो कान में कहा उसे सुना, लेकिन जब गदीर में हाथों में उठा के बताया उसे नहीं देखा। तो अलीदाने गिरामी चमकता हुआ चरका, उन्हें बुलाओ, उन्हीं की वजह से मेरी जबान में लुकनत हुई, का बताओ तुम कौन हो। अली ने ये नहीं कहा मैं अली हूँ, अली ने ये नहीं कहा मैं सफदर हूँ, अली ने ये नहीं कहा मैं हैदर हूँ, अली ने कहा मेरा नाम एलिया है, मेरा नाम एलिया है। उसका जिस्म लरसने लगा। कहा हमने अपनी किताब में पढ़ा है एक आखिरी नबी आएगा, उनका वसी जो होगा उनका नाम एलिया होगा। सुभान अल्लाह, कम अज कम उसका इल्म इतना तो सही था, जो पढ़ा वो कह रहा है, जो अपनी ही किताब में सही माना, पढ़ा तो माना, कहा उनका भाई होगा जो सबसे ज्यादा बड़ा आलिम होगा, गैर हो के माना। कहिए उसकी पहली सिफत होगी। अली ने मुस्कुरा कर कहा हाँ मैं वही हूँ। तो अब ये कहने लगा कि इम्तिहान तो लेना होगा। अली ने कहा अच्छा इम्तिहान क्या होगा, मैं सवाल पूछता हूँ आप जवाब देते जाइए। कहा अच्छा सवाल भी मैं ही बता दूँ जो तेरे जहन में है। हजारों ईसाइयों में इसकी बेइज्जती हो रही है कि मैं सबसे बड़ा आलिम, और एक ऐसा जवान आया मेरे सामने जिसकी रीछ अभी सिया है, मैं बूढ़ा, मेरी दाढ़ी बढ़ी, मैं लंबा, और वो जवान आके कह रहा है मैं बताऊं ना, नहीं मैं पूछता जाऊंगा तुम बताते जाना। अली ने कहा कि पूछ लो जो चाहो पूछ लो मुझसे, मैं उसका जवाब दूंगा। सिवाय अली के अलीदाने गिरामी खुदा की कसम कोई जवाब दे नहीं सकता। बत्तवा जोहद का तालीम के बाद इख्तिताम पजीर हो रहा हो। उसने कहा कि अच्छा ये बताओ, आपने सुना होगा उलमा ने लिखा है, कई बड़े बड़े जैद उलमा ने वाकई को पढ़ा है, हर इंसान अपने अंदाज अपने इल्म के हिसाब से पढ़ता है, मैं अपने अंदाज से पढ़ना चाहता हूँ। कहा के बताओ क्या आप
आपके सवाल है तो उस बूढ़े आलिम ने ईसाई ने कहा अच्छा ये बताओ वो एक क्या है जिसका दो नहीं है, वो दो क्या है जिसका तीन नहीं है, वो तीन क्या है जिसका चार नहीं है, वो चार क्या है जिसका पांच नहीं है, वो पांच क्या है जिसका छह नहीं है, वो छह क्या है जिसका सात नहीं है, वो सात क्या है जिसका आठ नहीं है, वो आठ क्या है जिसका नौ नहीं है, वो नौ क्या है जिसका दस नहीं है, वो दस क्या है जिसका ग्यारह नहीं है, वो ग्यारह क्या है जिसका बारह नहीं है, वो बारह क्या है जिसका तेरह नहीं है। अली ने कहा इतना आसान सवाल, इतना आसान सवाल। दूसरे लोग हैरान के ये, और उसने कहा कि तुम जवाब अपने कुरान से नहीं दोगे तो देखे क्या इल्म की मंजिल। मेरा सलाम मिंबरे सलोनी पर बैठने वाले अली आप पर। कहा कि तेरे दिल को तशफी हो जाए जो किताब बोले तू है तेरा इख्तियार, तू मुझे बता कौन सी किताब से इस सवालों का जवाब दू। कहा कि नहीं मेरा दिल मुतमईन हो जाए आप ऐसे जवाब दे। कहा कि सुन सब देख रहे हैं और मौला ने कहा जो तू पूछ रहा है एक क्या है जो दो नहीं। कहा वो एक अल्लाह है दूसरा कोई अल्लाह नहीं है। कहा वो दो क्या है जिसका तीन नहीं है। कहा कि वो दो वो दिन और रात है कोई और तीसरी चीज नहीं है। बिल्कुल सही कहा। अब जैसे जैसे अली जवाब दे रहे हैं उसका अंदाज बदला, उसका लहजा बदला। अब जिस अंदाज से बात कर रहा था उसकी बॉडी लैंग्वेज बदली, हाथों को नीचे करने लगा, सर को झुकाने लगा, आंखों को झुकाने लगा कि ये कोई आम इंसान नहीं है, हकीकत में ये वही खलीफे का भाई है। एक मरतबा कहा वो जो तीन जो चार नहीं है। कहा वो तीन तलाक है चौथी तलाक नहीं है। तो बिल्कुल सही फरमाया। वो चार क्या है जिसका पांच नहीं है। कहा वो चार हवा आग पानी और मिट्टी है पांचवी कोई शय नहीं है। का बिल्कुल सही कहा। वो पांच क्या है जिसका छह नहीं है। वो पांच चीजें इंसान का देखना, इंसान का सुनना, इंसान का बोलना, इंसान का चखना, इंसान का महसूस करना कोई छठी चीज नहीं है। का वो छठी चीज क्या है जिसकी सातवीं कोई चीज नहीं है। कहा कि अल्लाह ने छह रुखों को बताया है वो कौन सी रुखे हैं। कहा कि वो आगे पीछे दाएं बाएं ऊपर नीचे सातवां कोई रुख ही नहीं है। तो बिल्कुल कहा कि वो सात क्या है जिसका आठवां नहीं है। इमाम कहने लगे सात आसमान है आठवां आसमान नहीं है। वो झुकता गया कि बताओ नौ आठ क्या है जो नौ नहीं है। कहा कि वो आठ जो है अल्लाह ने आठ तबकात जमी बनाई नवी तबक को नहीं बनाया। तो बिल्कुल सही कहा। बताओ वो नौ क्या है जिसका दस नहीं है। कि अल्लाह ने नौ जन्नतों को बनाया दसवीं जन्नत को नहीं बनाया। तो बिल्कुल सही। वो दस क्या है जिसका ग्यारह नहीं है। कहा कि दस वो हाजियों के दिन है ग्यारहवां नहीं है। कहा बिल्कुल सही कहा। वो ग्यारह क्या है जिसका बारहवां नहीं है। कहा कि यूसुफ के ग्यारह भाई बारहवां भाई नहीं है। अब आखिर में कहा अच्छा बताओ कि वो बारहवां क्या जिसका तेरहवां नहीं। अली ने मुस्कुरा के कहा कब तक बताता जाऊं बारह कौन है। बारह रात के घंटे है बारह दिन के घंटे है। अब जब तू आकर इस्लाम को कबूल करेगा उसके आख नबी के बाद बारह इमाम है। पहला मैं हूँ आखिरी मेरा बेटा मेहदी होगा। उसने मान लिया लेकिन फिर उसने अपने सर को उठा के कहा झुक गया मौला की खतों में। लेकिन यह भी था कि उसके पास एक तलवार होगी ऐसी तलवार के कोई और तलवार नहीं। इधर अली बगैर तलवार के आए थे
अब इम्तिहान से गुजर रहे हैं। शहजादी फातिमा कहती है, मैंने नमाज को तमाम किया तो मैंने देखा कि अली का हाथ आया, जुल्फिकार को उठाया और वहां से जाने लगा। मैं दौड़े हुए मेरे बाबा के पास आई, बाबा अजीब बात हो गई, अली नहीं, अली का हाथ आया, ये क्या माजरा है? रुक जाओ फातिमा, तुम्हारा अब शौहर इम्तिहानों से गुजर रहा है, वो जुल्फिकार को देखना चाहते हैं। अली ने जुल्फिकार को बताया, सब के सब मुसलमान हो गए। जुल्फिकार पलट कर आई, कहने लगी, बीबी आपके शौहर ने ये किया ये किया ये किया। फातिमा अजब नहीं कह रही है, ये जुल्फिकार की मुंह दिखाई है। मैं बनारस में पढ़ रहा हूँ, अलीला ने गिरा भी ये मुंह दिखाई है। अब मैदानों में कैसे जवान बन के जुल्फिकार चमके। आप तमाम को सलाम, बनारस को सलाम, मोमिनी नौलमा को सलाम। आपने जहमत फरमाई, अल्लाह आप तमाम के जो जो लोग गुजर गए उन तमाम के दर्जात को आली फरमाए। खुसूसन हम जिस के लिए यहाँ पर इस सारे सवाब की मजलिस में आए हैं, परवरदिगार उनके दरगाह को बुलंद से बुलंद तर फरमा। एक बुलंद तरीन सलवात अला मोहम्मद व आली। इदाने गिरामी, खुश नसीब है वो कि जो मजलिस करते हैं, खुश नसीब हैं वो जिनके सामने अली के फजाइल पढ़े जाते हैं। अली के फजाइल ये तब्दील कर देते हैं इंसान को। बहुत बुलंद जिक्र है तो वो जिसके दिल में आता है वो भी बुलंद हो जाता है। सखी के मानने वालों का दिल सखी होता है, उसका दिल नर्म हो जाता है। कोई आए कुछ कहे वो माफ़ करता है, क्यों तू मजलिस में आ गया? क्योंकि तू तन्हा नहीं है, मेरा हुसैन भी मजलिस में है, मेरी माँ भी मजलिस में है। और ये ऐसी गरीब माँ है, शहजादी फातिमा आपको हमारा सलाम। हर मजलिस में बीबी आती है, बीबी ये नहीं देखती कितने लोग आए, बीबी दिल को देखती है, उसके जहन में क्या है, मेरे बच्चे से कितनी मोहब्बत करता है। खुदारा कभी हुसैन की मजलिस में गुरूर ना हो, हुसैन की मजलिस में कभी तकबर ना हो। ये मेरा बहुत गरीब मौला है, ऐसा गरीब है कि ये वो गुरबत में दसवीं मुहर्रम को और मोहम्मद और कासिम के सीनों पे हाथ रख के कहा था, परवरदिगार तेरा हुसैन गरीब हो गया। ये वो गरीब मेरा मौला है जो कह कर गए, अना खतीरुल अबरा, मैं वो हूँ जिसे रुला रुला के मारा गया। उलमा जानते हैं, आपने सुना होगा, बड़े बड़े खतीब होते हैं, लाखों का मजमा होता है। ईरान में ऐसे बहुत बड़े खतीब थे और पहले अशरे में बहुत बड़े बड़े मजलिसें पड़ती, छोटे छोटे बच्चे आए, आकर कहा कि ये आशूरे का दिन है, कल आप हमारे पास आ जाए और एक मजलिस आप पढ़ दीजिए। अब बच्चे छोटे हैं, उन्होंने कहा कि मोहब्बत से इनकार कर दिया कि मेरे लाल कल बहुत बड़ी मजलिसें हैं, आशूरे का दिन है, मैं आ नहीं सकता। एक छोटी बच्ची 3 साल की आगे बड़ी दामन को थाम कर कहने लगी, मौलाना बस 2-4 जुमले बोल दीजिए, हमारा दिल सुकून पा जाएगा। जब बच्ची को देखा तो इनकार ना कर सके, कहा मैं आऊँगा, 2-4 जुमले कहकर चला जाऊँगा। वो आए, आकर 2-4 जुमले मसाहिब के पढ़े, जाने लगे, वही बच्ची आई, दौड़ते हुए इस्तकान में चाय को लेकर आई। वो चाय छलक छलक कर गिर रही थी, छोटी बच्ची, इन्होंने उस इस्तकान को उठाया, पीना चाहा, ठंडी सर्द हो गई थी तो आहिस्ता से नीचे रख दिया, खुदा हाफिज कहकर चले गए। शाम में गरीबों को बड़ी मजलिस पड़ी, कई लाख का मजमा, पलट कर आए घर में सो गए। शाम में गरीबा में देखा एक बीबी सिया चादर ओढ़े हुए आई, आकर कहा कि कौसरी
तुमने आज जितनी मजलिसें बड़ी बड़ी पढ़ी है ना, सारी मजलिसों से एक मजलिस को मैंने कबूल किया। जिस्म लड़ गया शहजादी, एक मजलिस कौन सी? का तुमने जो बच्चों वाली मजलिस पढ़ी ना, उस मजलिस को मैंने कबूल किया। लेकिन कौसरी एक शिकायत को लेकर आई हूँ तुम्हारे पास। बीबी दिल घबराने लगा, जिस्म लरज लगा, क्या खता हो गई? का जब बच्चों ने तबरुक दिया हुसैन का, तुमने ठंडी है समझ कर रख दिया, जबकि उस चाय को मैंने अपने हाथों से बनाया था। मेरे बेटे के तबरुक को मैं अपने हाथों से बनाई थी। कहा कि बीबी मुझे माफ कर दे। बीबी रोने लगे, हाथों को जोड़कर अर्ज करो, बीबी इतनी मोहब्बत हुसैन से, जो चीज हुसैन से मंसूब हो जाए वो इज्जत के काबिल है, वो बुलंदी की काबिल है। कभी किसी चीज को हुसैन से मंसूब हो जाए, अपनी जबान से कोई लफ्ज न कहना। बड़े बड़े जय्यद महाराज इज्जाम कहते हैं, अजमा दरे हुसैन में तरसम, हुसैन की माँ से हमें बड़ा डर लगता है। इतनी गरीब माँ है जो खुद करबला में मौजूद है और अपने बेटे पर जुल्म को देख रही है। मैं क्या बताऊं, जो असर का वक्त करीब आया, जालिमों ने इतना जुल्म किया, इतना जुल्म, किसी इमाम से पूछा, मौला ये बताइए, किसी को नहर किया गया, किसी इमाम को जहर दिया गया, किसी बच्चे को नहर किया, किसी का गला काटा, किसी के लिए तलवार का इस्तेमाल हुआ, ये बताइए कि हुसैन के लिए क्या इस्तेमाल किया गया? इमाम रोते रोते अमामे को रख के कहते हैं, क्या सवाल पूछ? हमारे जद के लिए हर असला का इस्तेमाल हुआ। अरे तलवार दी, जहर में बुझाई हुई, खंजर का इस्तेमाल हुआ, तीरों का इस्तेमाल हुआ, तबर का इस्तेमाल हुआ, पत्थरों का इस्तेमाल हुआ। जिनके पास कुछ न था, गर्म रेत को हुसैन के जख्मों में डाल रहे थे। सलाम बारवे इमाम पर ज़ियारत नाहिया में कहते हैं, सलाम हज्जत मजलूम पर हुसैन तड़प कर कभी इस हाथ को मारते थे, कभी इस हाथ को मारते थे, कभी इस पैर को खींचते थे, कभी उस पैर को खींचते थे, कभी आवाज देते अब्बास, कभी कहते हाय प्यास। इतना जुल्म हो रहा है। आदम ने अपने चेहरे को मोड़ लिया, नूह पलट के जाने लगे, इब्राहिम गिरिया करने लगे, सारे नबी अंबिया पलटे। मुस्तफा ने कहा, मैंने अपनी जबान चुसा चुसा के पाला, मेरे बच्चे का ये हाल देख नहीं सकता। उधर पलट गए, आखिर में उधर अली ने कहा, मेरा नूर नजर मैं देख नहीं सकता। अली आगे बढ़े और नहात कालम ये था, पूरी ताकत को हुसैन ने लफ्जों में जमा कर आहिस्ता से कहा, अम्मा अम्मा सब चले गए, अम्मा आप न जाओ। अम्मा फातिमा ने अपने दामन को फैलाया, मेरे लाल हुसैन मैं नहीं जाऊंगी बेटा। हर मजलिस में गरीब माँ आती है, बीबी आपको हमारा सलाम। कयामत गुजर गई, हुसैन पर जिस्म पर इतना जुल्म हुआ, जालिमों ने यही नहीं छोड़ा। अरब में दस्तूर था, घोड़ों से हुसैन के जिस्म को पामाल कर दिया था। ऐसी रिवायत पड़ी कि बहुत देर रोता रहा। जालिम शिम्र और खोली मलूम कहते हैं अपने अमीर मलूम से कि हमारे दामन को जवाहर से भर दे, हमने हुसैन के सीने को उससे मिला दिया था। अमीर तुझे पता है हमने घोड़ों की नालबंदी की, जब घोड़े दौड़ रहे थे हुसैन की फसलियां टूटने की आवाजों को हम सुनते रहे, हम मुस्कुराते रहे। एक बीबी गरीब कह रही थी, अब्बास उठो, मेरे हुसैन का लाशा। सुन सकोगे, इतना जुल्म जिस्म पर हुआ,
ज़ालिमों ने सर को भी नहीं छोड़ा। अब जब इब्ने ज़ियाद के दरबार में हुसैन को लाना था तो ज़ालिमों ने तश में रखा तो एक मरतबा खूली मलून, अल्लाह इस पर लानत करे, मलून ने देख कर कहा शिम से कि हुसैन के गले को इस बेदर्दी से काटा था, मौला मुझे माफ़ करना, ऐसे काटा तो पुष्प से पुष्प हड्डी होती है। एक मर्तबा में हुसैन के गले को नहीं काटा। एक रिवायत पढ़ी मैंने, किताब तन्हाई में मौला के लिए मिलता है, इब्ने मुल्जिम मलून ने 40 दिनों तक तलवार को तेज किया था और वो तेज शुदा तलवार 40 दिनों तक जहर में थी। 40 दिनों तक तेज करने के बाद अली को वार किया, लेकिन सुनोगे जब हुसैन को ज़िबा करने शिमर मलून आ रहा था तो पत्थर पर तलवार को कुंद कर रहा था, कुल्हाड़ी की तरह हुसैन को काटा गया, छुरी या खंजर की तरह नहीं, हुसैन के गले का गोश लटक रहा था। वो कहा अमीर सवाल पूछेगा क्या करे, कहा इस गोश को फिर काटा जाए। ज़ैनब आगे बढ़ी, उम्मे कुलसुम आगे बढ़े, ए ज़ालिमो भाई के सर को छोड़ दो। एक पत्थर पर हुसैन के सर को रखा, खंजर निकाला, हुसैन के गले से गोश को काटा। इधर ज़ैनब बेहोश, उम्मे कुलसुम बेहोश, क्या जुल्म था जो नहीं किया। इसीलिए हमारे इमाम फरमाते छठे इमाम, मुकम्मल मसाइब तुमको पता नहीं है, अगर पता चलेंगे तुम्हारे जिगर फट जाएंगे। उन्हीं में से ये बातें हैं, ये मैं से मसाइब है कि इंसान घर तक रोता जाएगा। जालिमों को पता था एक 4 साला हुसैन की बच्ची है जो अपने सीने में सोती है। इतना जुल्म किया इस छोटी बच्ची पर, मैं क्या बयान करूं हुसैन के चाहने वालों, इतना जुल्म किया कि ज़ैनब बीबी बेकजाऊट पर बैठी है, बीबी के हाथ पसे गर्दन बंधे हैं, सुकैना बीजी गोद में है। इतना जुल्म हो चुका, बच्ची साकित खामोश हो गई। अब ज़ैनब समझी नहीं मालूम कहीं रूह परवास ना हो जाए, बाजू पर एक नोके नैजा बर हुसैन का सर था। अब ये कहने लगी ज़ैनब माँ जाए अपनी बेटी से कलाम करना, सूखे हुए लब हुसैन के हिले, कहा कि सुकैना मेरी जान कैसी हो। बहुत दिनों बाद बाबा के अल्फाज को सुना, ऊपर देख कर कहा बाबा क्या पूछ रहे हो बाबा, उस बेटी के बारे में जिसके कान जख्मी है बाबा, जिसके रुखसार तमाजत धूप और तमाचों से जल रहे हैं बाबा, जिसका कुर्ता जल गया बाबा, जिसके पहलू पर सैलियों के निशान बाबा, जिसकी पहलियों पर खूली नैले लगाता रहा। हुसैन की आंख से आंसू टपका, हुसैन के चाहने वालों ये काफिला बड़ा है। शाम पहुंचा, मैं मजलिस को इख्तितामी मरहलों में लाया, अल्लाह आपको सलामत रखे आबाद रखे। बीबी की सवारी आई होगी, बीबी ये जो गुलाम दामा है कनीज़े, हम आपको हुसैन का पुरसा देते, बीबी कबूल फरमा लीजिए, इसका सवाब मरहूम के लिए ईसाल फरमा दे। शाम पहुंचे, इब्ने मंजर ने पूछा चौथे इमाम से, मौला सबसे ज्यादा मुसीबत कहां पर आई, तो 3 मर्तबा का अश्शाम अश्शाम अश्शाम, हाथों को जोड़कर पूछा मौला करबला को ऐसे याद नहीं किया, वहां तो 1 दोपहर में 72 जनाजे निकले, क्या तूने क्या सवाल पूछ दिया। अमामे को जमीन पर रखा, तमाचे लगाए, सुन इब्ने मंजर कयामत गुजर गई है शाम में, क्या हुआ मौला, एक बीबी दूसरे के पीछे छिप रही, कोई दफल बजा रहा है, कोई नाच रहा है, कोई गर्म पानी फेंक रहा है। इब्ने मंजर यही शाम है मेरे बाबा के सर के साथ बेहुर्मती हुई, इब्ने मंजर यही शाम है मेरे बाबा के होठों पर छड़ी को मारा गया, इब्ने मंजर यही शाम है रास्ता में मैं अल्लाह अकबर कहता खुली इधर से मारता मैं इधर गिर जाता, इधर से मारता शिमर मैं इधर गिर जाता, यही शाम है मेरे बाबा के सर के साथ बेहुर्मती। हमें
हमें उन बाजारों से गुजारा गया जहां गुलामों को बेचा जाता था। इमाम रोते रहे, मैंने मजलिस को तमाम किया, परवरदिगार इसका सवाब मरहूम के लिए इहसान फरमा दे। करबला का वाकया हो गया, इमाम अपने घर रह रहे थे और ऐसा मौका के मुख्तार ने खुरूज फरमाया, एक एक जालिम को पकड़ते, बताते बता पूछते कि तूने क्या जुर्म किया, उसके बाद उसे सजा देते, यहाँ तक के इमाम एक एक को देख कर उसे सजा दे रहे थे। खुली गिरफ्तार होकर आया, बता तूने क्या किया, अमीर ना पूछ अमीर, मैंने वो जुर्म किया है, तू सुन नहीं सकेगा, बता वरना तुझे मरना तो है और तकलीफ दे के मारूंगा। सुने अमीर, शामे गरीबा हो चुकी, बीबियां दौड़ रही थी, एक छोटी बच्ची जिसके दामन में आग लग गई, वो बच्ची दौड़ रही थी, मैं पीछे पीछे गया, चाहा के बुझा दूं, लेकिन बीबी ने कहा खबरदार हमें हाथ न लगाना। ऐसे में मैंने देखा वो चमक से गोशवारे नजर आए, मैं कहूं जालिम ये करीम इब्ने करीम है, मांग ले दे देगी। जालिम ने खंजर निकाला, वो जुल्म किया कि कुर्ता लहू से भर गया। मुख्तार ने तमाचे लगाए, बता आखिरी जुर्म क्या था। अमीर, एक बुलंद खामद बीबी अली की बेटी जिसके सर पर रिदा थी, एक खैमे में दाखिल हुई, मैं पीछे पीछे चला, मैं आगे बढ़ता गया, बीबी पीछे हटती गई। ऐसे में जब कोई राह न थी, मैंने एक नैजे को मारा, जैनब की पेशानी पर लगा, अब जो मैंने खेचा वो चादर जैनब की निकल आई, मैं बाहर आया, शिम के हवाले किया, शिम्र वो चादर को लेकर फुरात की दाने में गया, अब्बास का लाशा कटा हुआ गला, मैंने नजरे को सब किया, आवाज दी अब्बास उठो, जैनब की चादर लाओ, आपकी आवाज बुलंद है, मजलिस हो गई, इसनान इब्ने अनस आया, बता तूने क्या किया, क्या बताओ, हमने जब अली अकबर को नैजा लगाया, मैंने खेचा आधा कलेजा अली अकबर का, मेरे नैजे पर आ गया, अब मैंने खेचा मुस्कुराते, दूर से देखा बूढ़ा बाप गिरता है, उठता है, आवाज देता, ऐ ना अंत या अली, मैं खरीद जाके कहने लगा, हुसैन अली अकबर का कलेजा, हुसैन तवाचे लगाते रहे, वाह हुसैन। खुदाया हमारी आजादारी को कबूल फरमा, हमें कोई गम न दे सिवाय गमे हुसैन, परवरदिगार जो जो बीमार हाल है उनको शिफाय आजलाना इनायत फरमा, परवरदिगार हमारे दिलों में अली की मोहब्बत को कायम दायम फरमा, परवरदिगार हम तमाम को हुसैन इब्ने अली की ज़ियारत से मुशर्रफ़ फरमा, परवरदिगार जो जो मखरूज है उनके कर्ज़ को अदा फरमा, इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा, हम तमाम को नासिरों में शुमार फरमा। ऐ परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद आले मोहम्मद का, इस मजलिस का जो कुछ सवाब तूने ऐसा किया मरहूम के लिए इसाल फरमा। अब तमाम से गुजारिश है कि अनवर काजिम इब्ने शबीर हसन के इसाल सवाब के लिए अब तमाम से गुजारिश है कि एक मरतबा सूरह फातिहा और तीन मरतबा सूरह इखलास पढ़ लें।